सारी गाड़ियां हैं जो जिनको आज हम रेस कराएंगे। तो देखते हैं, देखो ये हमारी बहुत सारी गाड़ियां हैं जिनको हम रेस कराएंगे और देखेंगे कौन सी गाड़ी आज फर्स्ट आएगी। तो दोस्तों देखते रहिए हमारे चैनल को और हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। ओह नो, ओह नो, ये मैं सबसे आगे पहुंचूंगा। नहीं, मैं सबसे आगे पहुंचूंगा। नहीं, मैं पहुंचूंगा सबसे आगे। मैं तो तुम सबसे आगे पहुंचूंगा। धूम मचाऊंगा, धूम। ये देखो, मैं पहुंचूंगा। मैं भारी भरकम बस हूँ और 180 प्रति किलोमीटर है। ये देखो, नहीं मैं डंपर हूँ। मैं बड़े से बड़े सामान को ले जाता हूँ। तो मेरे आगे तुम क्या हो? ये देखो मेरी स्पीड, मेरी 120 की स्पीड से चलूंगा मैं। मेरे बराबर तुम सबसे खतरनाक तो मैं हूँ। मैं एक रेसिंग कार हूँ, लैम्बोर्गिनी, ठीक है। मैं लैम्बोर्गिनी हूँ, मैं आगे चलूंगा। झगड़ा मत करो, झगड़ा करना अच्छी बात नहीं। इससे अच्छा तुम रेसिंग करो और पता चल जाएगा कि कौन सबसे तेज है, ठीक है। दोनों का हाँ, इन्हें तो मैं ये तो कह रही हूँ कि तुम झगड़ा मत करो। नहीं, मैं सबसे खतरनाक हूँ। नहीं, मैं हूँ रेसिंग कार, मेरे बराबर कोई है नहीं। मैं हूँ सबसे सुंदर, ठीक है। चलो तो दोस्तों ये वीडियो आपकी हमारी कैसी लगी? आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। क्यों दोस्तों, ठीक है ना? ओके, बाय। और रेड कलर के बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में और हमारी वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को हमारे चैनल को शेयर करें, हमारी वीडियो को शेयर करें। बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में अपने ढेर सारी कारों के साथ।